हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में आपका एक बार स्वागत है। आज हमारे पास है ये हीरो की, जैसा कि देख सकते हैं, स्प्लेंडर बाइक। ये मात्र देख सकते हैं कितने किलोमीटर चला हुआ है, दिखा दें आपको 28,861 किलोमीटर। और इसमें क्या हो रहा है वो आज हम आपको बताएंगे। जैसा कि पहले आपको स्टार्ट करके चेक कराते हैं। देखिए दोस्तों, देख सकते हैं कैसी इसके इंजन के अंदर से कैसी आवाज़ आ रही है, देख सकते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, पूरा टाइमिंग चेन घर घर आ रहा है, ऐसा लग रहा है टाइमिंग चेन इसका ख़राब हो गया है। इसको कैसे सॉल्व करना है वो आज आप बताएंगे। चलिए गाड़ी को कर लेते हैं ऑफ़ करने के बाद आपको पहले ये 10 नंबर के ये टाइमिंग की प्लेट खोल लेनी है। फटाफट खोल लेते हैं। चलो उधर पीछे से खोलो 10 नंबर का बोल्ट का प्लेट। ठीक है दोस्तों, ये खोल लेते हैं, फटाफट खोलो। ये देखिए ले दोस्तों, खोल चुके हैं। और यहाँ से दिखाते हैं आपको टाइमिंग चेन। ये देखिए दोस्तों कितनी लूज पड़ी है, देख सकते हैं। आपको क्लियर दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों कितनी लूज पड़ी है टाइमिंग चेन, देख सकते हैं दोस्तों। अब इसको टाइट करने के लिए आपको एक जुगाड़ बताते हैं, देसी मात्र। ये नीचे आपने को टाइमिंग चेन से टाइट करने के लिए एक 14 नंबर का mm का गोटी दिया जाता है, बोल्ट। इसको खोल लेना है। चलिए फटाक से खोल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, खोलने के बाद ये स्प्रिंग निकला है, देख सकते हैं। यहाँ से ये बोल्ट खोला हमने और ये है वो नट। ठीक है दोस्तों, अब इसको खोल लिए हम। और इसमें क्या करेंगे वो आपको, ये थोड़ा हमारा जो कंपनी के साथ आता है नॉर्मल स्प्रिंग है ये। और इसमें क्या थोड़ा हैवी स्प्रिंग लेके आते हैं और डालते हैं, फिर आपको दिखाएंगे टाइमिंग चेन टाइट हुआ है कि नहीं होते। फटाफट लेके आते हैं टाइमिंग चेन की स्प्रिंग। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, ये लाए हम स्प्रिंग। देखो पहले में कंपनी से जो फिटेड आता है स्प्रिंग ये वाली थी, अब हम इसमें ये वाली स्प्रिंग डालेंगे। ठीक है, फटाफट डाल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे। देखो टाइमिंग चेन कितना लूज़ पड़ा हुआ है, फिर टाइमिंग चेन इसका टाइट हुआ कैसे। फटाफट डाल लेते हैं, फिर दिखाते हैं। इसकी आवाज़ बेहतर आएगी कि हमें नया टाइमिंग चेन इंस्टॉल करना पड़ेगा, वो आपको दिखाते हैं। फटाफट इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। चलिए दोस्तों, हमने लगा लिया है, जैसा कि देख सकते हैं। नट कस दिया 14 नंबर का। फटाफट ये बोल्ट लगाते हैं और फिर आवाज़ आपको सुनाते हैं कैसी है इसमें आवाज़, कैसा साउंड बेहतर निकलता है कि ख़राब निकलता है। फटाफट फिर लेते हैं। जैसा कि देख सकते हो दोस्तों, आवाज़ में कोई क्लियरिटी नहीं आई। फटाफट इसका टाइमिंग चेन खोलते हैं, फिर देखते हैं इसका क्या है नहीं है। चलिए खोल लेते हैं फटाफट। ये देख सकते हैं दोस्तों, इसमें आखिरकार टाइमिंग चेन डालना ही पड़ा। हमने खोल लिया है। टाइमिंग चेन इसमें इंस्टॉल करते हैं नया। ठीक है, फिर आपको इसकी क्वालिटी सुनाएंगे। ठीक है दोस्तों, नया इंस्टॉल टाइमिंग चेन करते हैं, फिर आपको इसकी आवाज़ साउंड फटाफट खोल लेता हूँ, फटाफट इंस्टॉल करता हूँ और फिर दिखाऊंगा इसकी आवाज़ क्लियरिटी सुनाऊंगा। ठीक है दोस्तों, देखिए देख सकते हैं दोस्तों, टाइमिंग चेन हमने इंस्टॉल कर लिया इसके अंदर। ठीक है, इंस्टॉल कर लिया है। फटाफट इसकी टी प्लेट लगाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे पिस्टन हमने टॉप कर रखा है, ये आपको दिख रहा होगा मारकर। हमने ये चीज़ यहाँ से हमने टॉप कर लिया है, बाकी आपको मैग्नेट लगा के दिखा देंगे। ठीक है दोस्तों, अब इसको फटाफट इसमें इंस्टॉल करते हैं। देखिए दोस्तों, ये देखिए यहाँ से खांचा से बिल्कुल एकदम परफेक्ट है यहाँ से। ठीक है दोस्तों, ये लगा दिया हमने। अब यहाँ पे फटाफट 2 8 mm के बोल्ट लगते हैं, फटाफट स्क्रू लगा लेते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं, फटाफट हम कस रहे हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ 17 mm की पाना से लेके इसको ऐसे कस लेना है। ठीक है दोस्तों, कस लिया। अब इसकी टाइमिंग प्लेट लगा लेते हैं फटाफट, ये मैग्नेट का ढक्कन, और आपको दिखा देते हैं टॉप। जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे देखिए, आपको एक बार लाइट एक बार चालू नहीं हो सकता, तो अभी यहाँ से आपको दिख रहा होगा टी पॉइंट एकदम हमने टी पे कर लिया है। ठीक है दोस्तों, टाइमिंग यहाँ से मिला लिया है। फटाफट इसको 8 mm का बोल्ट कस के, ठीक है, देख सकते हैं टाइमिंग चेन बिल्कुल टाइट हो रखा है यहाँ पे। फटाफट इसको कस लेते हैं प्रोसेस को, और फिर आपको टाइट करके दिखाते हैं और आवाज़ सुनाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, हमने इसके अंदर टाइमिंग चेन चेंज करा है, एक रूलर चेंज करा है, स्प्रिंग चेंज करा है। ठीक है, अब इसको फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। सब चीज़ अभी गियर सापट वगैरह लगाना है हमें,
वो तो चलो बात का काम है, आपको आवाज़ सुना देते हैं गाड़ी का। देखिए दोस्तों, आवाज़ सुन सकते हैं गाड़ी का दोस्तों, एकदम कोई साउंड नहीं है, एकदम क्लियर है। टोटल थोड़ा देते हैं, टोटल देते हैं, देख सकते हैं दोस्तों गाड़ी की आवाज़ एकदम क्लियर हो चुकी है। अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को फॉलो करिए दोस्तों।